Hello friends, today I am reading class 3, chapter 4. It's a poem called Sea Song. I found a shell, a curly one, lying on the sand. I picked it up and took it home, cold inside my hand. Mummy looked at it and then she held it to my ear. And from the shell there came a song, soft and sweet and clear. I was surprised. I listened hard, but it was really true. I wish you'd find a nice big shell and hear it singing too. So friends, कई बार बच्चों की छोटी पोयम से भी हमें कई नए इंग्लिश वर्ड्स सीखने को मिल जाते हैं, जो वैसे तो बहुत छोटे और कॉमन वर्ड्स ही होते हैं। पर आदत ना होने के कारण हम उसे अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं कर पाते। अगर आपको ये वीडियोस यूज़फुल लगते हैं तो प्लीज़ इन्हें अपने उन फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें जो आपकी तरह अपनी स्पोकन इंग्लिश और इंग्लिश लैंग्वेज की जो अपनी पकड़ है उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बटन ज़रूर हिट करें ताकि आगे आने वाले कोई भी वीडियोज़ आप कभी मिस ना करें। And thanks for listening.